हेलो गाइस, सेवा जोहार। तो कैसे हो आप लोग। आज हम सुनाने वाले हैं हमारे गाड़ी का साउंड। पहले डीबी किलर के साथ, उसके बाद विदाउट डीबी किलर। तो बताना कौन सा साउंड ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ये था गाइस बिना डीबी किलर के साथ। अभी हम लोग अपने गाड़ी का टूल बॉक्स ओपन करेंगे। मज़ा आ गया। कैसा लग रहा है चेक करो। और एक बार दे दो, देना देना और एक बार। तो गाइस, कौन सा साउंड ज़्यादा बेटर लग रहा है आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में। और डीबी किलर के साथ चलाओ कि बिना डीबी किलर के, आप लोग बताना। आप लोग के कमेंट का इंतज़ार रहेगा।